शान्ताकारं भुजलशयनं पद्मनाभं सुरे विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं सुधाक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगविरुध्यानगमनं वन्दे विष्णो भवभयहरं सर्वलोकैकनाह गीताजि प्रधानविषये गीताजि मे भगवान ने अपनी प्राप्ति के लिए मुख्य दो मार्ग बतलाए हैं एक सांख्य योग और दूसरा कर्मयोग पदार्थ मृग कृष्णा के जल की भांति अथवा स्वप्न की सृष्टि के सदृश मायामय होने से माया के कार्य रूप संपूर्ण गुण ही गुणों में बरत दर, बरतते हैं ऐसे समझकर इंद्रियों और शरीर द्वारा होने वाले संपूर्ण कर्मों में कर्तापन के से रहित होना तथा सर्वव्यापी सच्चिदानंद परमात्मा के स्वरूप में एक ही भाव से स्थित रहते हुए एक सच्चिदानंद वासुदेव के सिवाय अन्य किसी के भी होने होने का भाव न रहना यह तो सांख्य योग का साधन है दूसरा कर्मयोग सब कुछ भगवान का समझकर कर सिद्धि असिद्धि में समत्व भाव रखते हुए आसक्ति और फल की इच्छा का त्याग कर भगवत आज्ञानुसार केवल भगवान के लिए ही सब कर्मों का आचरण करना तथा श्रद्धा भक्ति पूर्वक मन वाणी और शरीर से सब प्रकार भगवान के शरण होकर नाम गुण और प्रभाव सहित उनके स्वरूप का निरंतर चिंतन करना यह कर्मयोग का साधन है उक्त दोनों साधनों का परिणाम एक ही होने के कारण ये वास्तव में अभिन्न माने गए हैं परंतु साधन का साधन काल में अधिकारी भेद से दोनों का भेद होने के कारण दोनों मार्ग भिन्न भिन्न भिन भिन बतलाए गए हैं इसीलिए एक पुरुष दोनों मार्ग द्वारा एक काल में नहीं चल सकता जैसे श्री गंगा जी पर जाने के लिए दो मार्ग होते हुए भी एक मनुष्य दोनों मार्गों पर एक काल में नहीं जा सकता में कर्मयोग का साधन संन्यास आश्रम में नहीं बन सकता क्योंकि संन्यास आश्रम में कर्मों का स्वरूप से ही त्याग कहा गया है और सांख्य योग का साधन सभी आश्रमों में बन सकता है यदि कहो कि योग को भगवान ने सन्यास के नाम से कहा है इस, इसीलिए उसका गृहस्थ में भी अधिकार है। नहीं तो यह कहना ठीक नहीं है क्योंकि दूसरे अध्याय में श्लोक 11 से 30 तक जो निष्ठा का उपदेश किया गया है उसके अनुसार भी भगवान ने जगह जगह अर्जुन को युद्ध करने की योग्यता दिखाई है यदि ग्रस्त में योग का अधिकार ही नहीं होता तो भगवान का इस प्रकार कहना कैसे बन सकता था हाँ इतनी विशेषता अवश्य है कि सांख्य योग का अधिकारी देहाभिमानी रह, रहित होना चाहिए क्योंकि जब तक शरीर में अहम भाव रहता है तब तक सांख्य योग का साधन भली प्रकार नहीं आता इसीलिए भगवान ने योग को कठिन बतलाया है तथा कर्मयोग साधन में सुगम होने के कारण अर्जुन के प्रति जगह जगह कहा है कि तू निरंतर मेरा चिंतन करता हुआ कर्मयोग का आचरण कर हरिओम